दोस्तों आज आई है मेरे पास प्लेटिना 100 कॉम्फर्टेक। तो भाई इसके अंदर जो है हमने रिंग पिस्टन डालने हैं। तो इसके अंदर दोस्तों जो साउंड है वो है पिस्टन की। तो देखिए दोस्तों इसके अंदर पहले मैं आपको जो है पिस्टन की आवाज़ सुना देता हूँ कि इसके अंदर जो पिस्टन की साउंड आती है वो किस टाइप की होती है। देखिए अक्सर ज़्यादातर बंदे कन्फ्यूज हो जाते हैं कि ये पिस्टन की साउंड है या क्रैंक की साउंड है। तो मैं आपको इसकी साउंड सुना देता हूँ पहले। तो आप लोग इसकी ये साउंड सुन सकते हैं। तो आपने इसकी साउंड सुनी। देखिए दोस्तों ये इसके अंदर जो है पिस्टन की साउंड है। तो बाइक जो अभी चली है वो है 28,847.4 किलोमीटर। तो दोस्तों मैंने जो है इसके अंदर रिंग पिस्टन डालने हैं क्योंकि इसके अंदर सिर्फ और सिर्फ पिस्टन की साउंड है, बाकी ये ठीक है। तो इसकी जो है हमें साउंड बंद करनी है और इसके अंदर हमने जो है रिंग पिस्टन डालने हैं। तो चलिए दोस्तों पहले हम इसको ओपन कर लेते हैं इसके इंजन को, उसके बाद हम आपको दिखाते हैं इसके पिस्टन की क्या कंडीशन है। तो गाइस आप लोग इसके पिस्टन की कंडीशन देख सकते हैं। तो इसका जो पिस्टन है वो एक बार सीज हुआ है। तो आप लोग देख सकते हैं ये काफ़ी ऊपर से घिस चुका है। तो यहाँ पर काफ़ी स्क्रैचेस पड़ गए हैं। तो ये जो है दोस्तों एक बार शायद मतलब कि ये जो है शायद इसके अंदर इंजन ऑयल ना होने के चलते ये एक बार देखिए सीज मार चुकी है। तो आप इसकी कंडीशन देख सकते हैं। तो हालांकि देखिए जब इस बंदे ने जो है इसके अंदर ऑयल डलवा लिया होगा तो ये स्टार्ट हो गई। तो दोस्तों अगर मान लो आपकी बाइक कभी धुआं मारती है तो याद रखिए आपने जो है गलती से भी अपनी बाइक को कभी बिना ऑयल के नहीं चलाना। तो याद रखिए जब मान लो आपकी बाइक कभी धुआं देती है तो आपने जो है उसके अंदर समय समय पर जो है टॉप अप करवा लेना चाहिए, ठीक है। जब भी उसके इंजन ऑयल को मतलब कि आप देखते हैं कि उसका कम हो चुका है तो आपने तुरंत उसके अंदर जो है ऑयल डलवा लेना है और उसके ऑयल को पूरा करवा लेना है। तो इससे होता क्या है भाई, जो आपका पिस्टन है वो सीज नहीं मारेगा और जो आपके हेड में देखिए केम और रोकर आर्म होते हैं तो दोस्तों ये जो है ये भी नहीं कटेंगे, ये आपने याद रखना है। तो इससे जो है आपका खर्चा बच जाएगा। तो कोशिश करें अपनी बाइक के अंदर कभी जो है ऑयल कम ना होने दें अगर आपकी बाइक जो है वाइट स्मोक देती है। तो चलिए पहले हम इसको ओपन कर लेते हैं। तो गाइस हमने जो है इसके पिस्टन को बाहर निकाल लिया है। तो आप इसके पिस्टन की कंडीशन देख सकते हैं। तो भाई ये जो है देखिए यहाँ से सीज मार चुका है, आप देख सकते हैं। तो अब मैं आपको जो है इसको पिस्टन को इसमें चेक कराता हूँ कि ये कितना ज़्यादा लूज पड़ गया है। और वैसे भी देखिए दोस्तों अगर आपकी बाइक वाइट स्मोक देती है और जब वो एक बार सीज हो जाती है तो वहाँ पर जो है पिस्टन काफ़ी ज़्यादा साउंड करने लगता है। तो मैं आपको जो है इसको ऐसे से एक बार चेक करा दूँ कि ये जो है कितना लूज है इसके अंदर। तो गाइस जो इसकी ब्लॉक किट है तो यहाँ पर हल्का सा स्क्रैचेस पड़ गया है, देखिए यहाँ पर ये। तो अब हमने क्या करना है, अगर आपके पास ऐसी कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो जब भी आप खराद वाले के पास इस ब्लॉक किट को लेकर जाएं तो अभी जो है ये पहली बार ही ओपन हुई है, ठीक है। तो इसके अंदर जो रिंग है वो भी काफ़ी जाम हो चुके हैं। तो चलिए छोड़िए, हम इसको तो बाद में ही चेक कर लेंगे। तो मैं आपको एक बात और बता दूं, जब आप खराद वाले के पास ये लेकर जाएंगे बोर कराने के लिए, तो जैसे कि ये पहली बार ओपन हुई है तो इसके अंदर आपने जैसे कि 25 नंबर पिस्टन का बोर कराना है तो आप खराद वाले के पास 25 और 50 नंबर के 2 पिस्टन ले जाएं, ठीक है। तो आपको यहाँ पर वो खराद वाला एक बार जो है इसकी कटिंग करके बता देगा कि इसके अंदर जो 25 नंबर पिस्टन है बोर होगा या नहीं। तो मैं जो हूँ जब इसको उधर खराद वाले के पास भेजूंगा तो मैं जो हूँ 2 इसको पिस्टन दूंगा, एक 25 नंबर और 50 नंबर। तो जो भी यहाँ पर दोस्तों बोर होगा वो इसके हिसाब से हो जाएगा। वैसे तो मैं आपको बाद में दिखाऊंगा कि इसके अंदर जो बोर होगा वो 25 का होगा या 50 का। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों ये इसके अंदर जो है बजाज जानवन हमने इसके अंदर वाल डालने हैं जिनकी प्राइस लिस्ट है 315 रुपये और जो है प्लेटिना 100 के। जो दोस्तों ये ES है मॉडल कम्फर्टेक, तो ये प्लेटिना 100 ES कम्फर्टेक के वाल हैं।
तो ये हमने इसके अंदर जनरल वाल डालने हैं जिसकी लिस्ट है 315 रुपये। और भाई देखिए ये इसके अंदर जो है मैंने 2 पिस्टन देने हैं खराद वाले को, क्योंकि खराद वाला जो है इसको एक बार चेक कर लेगा, इसके अंदर 25 नंबर की कटिंग हो जाएगी या 50 की होगी, तो बार बार हमें जो है उधर परेशानी नहीं होगी बार बार आने जाने की। तो हम एक बार में ही दोस्तों पक्का काम करना चाहेंगे। दोस्तों जब भी आप किसी बाइक के रिंग पिस्टन को ओपन करते हैं या फुल इंजन को ओपन करते हैं और जब आप हेड को ओपन करते हैं तो वहाँ पर आपने जो है प्लग के बुश को जरूर चेक कर लेना चाहिए। जो हेड में बुश लगा होता है कई बार वो जो है ख़राब हो जाता है, उसकी चूड़ी ख़राब हो जाती है, तो आप वहाँ पर उसको लगे हाथ चेक कर लें और आपको ये पता लग जाएगा कि इसका जो है प्लग का जो बुश होता है वो ख़राब है। तो वो जो है खराद वालों के पास लगे हाथ चले जाता है और उसमें जो है वो लगे हाथ नया प्लग का बुश भी लगा देते हैं, तो आपने ये ध्यान रखना है। इसके बाद चलिए हम जो है इसकी साफ़ सफाई कर लेते हैं। दोस्तों ये मेरे पास एक ग्राइंडर है और इसके आगे लगा है एक 3 इंच का ब्रश। तो अगर आप इस ब्रश को परचेज़ करना चाहते हैं तो इसका लिंक मैं अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप जो है इसको अमेजोन से परचेज़ कर सकते हैं। तो चलिए पहले हम इसको साफ़ कर लेते हैं। दोस्तों रिंग पिस्टन के दौरान हम क्या क्या करते हैं मैं इसमें आपको सब कुछ बताऊंगा। तो देखिए हम जो है हेड को ना अपने आप रिपेयर करते हैं। जब हमारे पास कोई भी बाइक आती है तो उसके अंदर हम वाल डालते हैं और उनको अपने आप ही रिपेयर करते हैं। हम हेड को तब खराद वाले के पास ले जाते हैं जब हमको जो है उसके अंदर गाइडें लगवानी होती हैं। और आपको पता है कि बजाज की तकरीबन जो छोटी 100 सीसी वाली बाइक होती है तो उनके अंदर गाइडें बहुत ही कम लगती हैं, लेकिन हीरो की तकरीबन जो 100 सीसी वाली बाइक है उनके अंदर गाइड जरूर लगती है, तकरीबन इनलेट वाल वाली। और जो डिस्कवर है या फिर पल्सर है उसके अंदर तो आपको पता है कि उसके अंदर भी गाइड तकरीबन हमें लगवानी पड़ती है। तो हम जो है इसके हेड को यहीं पर ही अपने आप जो है रिपेयर करते हैं। और हम इसके बाद दोस्तों अब इसकी सर्विस भी करेंगे और इसके बाद बाकी काम भी करेंगे, क्योंकि हमें जो दोस्तों रिंग पिस्टन के दौरान इसके अंदर सभी काम करने होते हैं साफ़ सफाई से। देखिए हम जो है यहाँ पर इसकी सर्विस भी कर रहे हैं और इसके इंजन ऑयल को भी चेंज करेंगे, साथ ही जो इसका ऑयल फिल्टर होता है उसको भी चेंज करेंगे। क्योंकि हमें जो है दोस्तों जब भी हमारे पास कोई बाइक आती है रिंग पिस्टन को लेकर तो हमें रिंग पिस्टन के साथ साथ उसकी सर्विस प्लस अदर काम भी करने होते हैं। तकरीबन जब हमारे पास ऐसी बाइक आती है तो हमें जो है दोस्तों कोई भी काम होता है बहुत ही साफ़ सफाई से करना होता है। तो चलिए पहले हम इनको जल्दी से साफ़ सफाई कर लेते हैं। और अब दोस्तों हमने जो है इसके हेड के अंदर जो वाल होते हैं उनको ग्राइंड कर लिया है और जो हमारा बोर है वो भी आ चुका है खराद वाले के पास से बोर होकर। तो आप ये पुराना पिस्टन देख सकते हैं जो ये सीज हो चुका था। तो हमने जो है वहाँ पर देखिए 2 पिस्टन खराद वाले को दिए थे। तो यहाँ पर जो है दोस्तों इसके अंदर 25 नंबर का पिस्टन तो बोर नहीं हुआ है, क्योंकि जो इसके अंदर वो एक लाइन पड़ गई थी ब्लॉक किट के अंदर, तो जिसके चलते इसमें जो है आगे इतनी स्पेस नहीं रहा था कि ये 25 का बोर हो जाए। तो यहाँ पर मैं आपको देखिए पिस्टन को दिखा रहा हूँ, तो इसने जो है वहाँ पर देखिए काफ़ी ज़्यादा वो स्क्रैचेस डाल दिए थे इसके अंदर, जो वहाँ पर एक लाइन पड़ जाती है। तो अब इसके अंदर जो है हमने 50 नंबर का पिस्टन बोर कराया है। तो ये तो खराद वाले का काम है दोस्तों, तो हम नहीं चाहते कि इसके अंदर 1 नंबर एक्स्ट्रा बढ़े। दोस्तों ये तो मजबूरी में ही जो होता है कि अगर कोई पिस्टन जाम हो जाता है, सीज मार जाती है कोई बाइक, तो उसके अंदर मान लो 25 की बजाय 50 नंबर का पिस्टन बोर होता है। तो हमने जो है दोस्तों अब इनको साफ़ सफाई कर लिया है। तो अब हम इनको देखिए प्रेशर के द्वारा थोड़ा साफ़ भी कर लेते हैं और उसके बाद थोड़ा एयर से इसको अच्छे से साफ़ करके थोड़ी देर धूप में रख के इसको अच्छे से सुखा लेते हैं। तो अब हमने जो है दोस्तों इनको साफ़ सफाई कर लिया है और मैं आपको दिखा दूं जो हमारा हेड है ये भी अच्छे से साफ़ हो चुका है और ब्लॉक कोट भी हमने अच्छे से साफ़ कर लिया है। तो दोस्तों आपको मैं यहाँ पर एक बात और बता दूं, देखिए हम जो इसके अंदर बोर कराते हैं वो है क्रॉसिंग बोर। तो आप इसके अंदर ये बोर देख सकते हैं, इसके अंदर आपको हल्के हल्के स्क्रैचेस देखने को मिलते हैं। तो दोस्तों कोशिश करें आप भी अपनी किसी भी बाइक के जब रिंग पिस्टन कराते हैं और नई ब्लॉक किट के अंदर जब बोर कराते हैं नई पिस्टन को, तो वहाँ पर जो है आपने इसके अंदर क्रॉस बोर ही कराना चाहिए, ये आपने याद रखना है। और जो आपका पिस्टन होता है जब आप उसमें बोर कराते हैं तो आपका जो पिस्टन है दोस्तों बोर में जब आप इसको चेक करते हैं ब्लॉक किट में, तो ये जो पिस्टन है दोस्तों ये टाइट पोजीशन में नीचे जाना चाहिए और वापस ही दोस्तों टाइट पोजीशन में आना चाहिए। ये नहीं है कि दोस्तों आप इसको थोड़ा लूज रखवाएं और ये बाद में जल्दी से साउंड करने लगे। तो आपने याद रखना है जो आपका पिस्टन होता है वो कुछ टाइट पोजीशन में ही नीचे जाना चाहिए जब आप इसको खाली ही ऐसे चेक करते हैं। इसके बाद हम चलिए इसके हेड की फिटिंग कर लेते हैं। इसके बाद हम आपको दिखाते हैं हेड किस तरीके से हम फिट करते हैं और रिंग किस तरीके से पिस्टन के अंदर डालते हैं। ये सब सारा प्रोसेस दोस्तों हम आपको इस वीडियो में दिखाएंगे। दोस्तों वीडियो ना बहुत ही इंटरेस्टिंग है और नॉलेजफुल वाला भी, जिससे हम आपको सही तरीके से इसमें दिखा सकें प्रैक्टिकल करके कि किस तरीके से हम जो है काम
करते हैं। सबसे पहले आपने जो है वाल सील को ऑयल लगाकर इसमें डाल देना है। इसके बाद आपने इसके ऊपर वार्सल रख लेनी है और जो ये स्प्रिंग होता है इसको रख लेना है। इसके बाद जो कटोरी होती है, कटोरी के ऊपर जो लोग होते हैं उनको रख के आपने जो है वाल को इसमें ऑयल लगाकर डाल देना है। और अब आपने क्या करना है, आपने जो है इसके अंदर जब वाल डाल देते हैं तो आपने एक फिंगर जो है वाल के नीचे लगा देनी है, जिससे वाल जो है नीचे न जाए। और इसके बाद आप जो है इस स्प्रिंग को उठाएं, इसके ऊपर जो कटोरी और लॉक लगे होते हैं उनको आपने उठाना है और इसको ऐसे देखिए जैसे मैं आपको दिखा रहा हूं। आपने जो है इसको दोनों अपने अंगूठों से ना प्रेस कर देना है, नीचे दबाना है, तो जिससे ये जो है नीचे जाएगा और ये जो लॉक होते हैं अपने कट में गिर जाएंगे और इसको लॉक कर देंगे इस वाल को। तो आपने दोनों वाल को ही ऐसे इसमें डाल देना है। इसके बाद दोस्तों आपने क्या करना है, जो इसके ये दोनों रोकर आर्म होते हैं, जैसे मैंने आपको बताया कि आपने जो है इनको इनलेट को इनलेट वाली साइड में और एग्जॉस्ट को एग्जॉस्ट वाली साइड में लगा देना है, तो ये जिससे आपको है बाद में कोई दिक्कत ना हो। तो ये आपने याद रखना है, एग्जॉस्ट वाले को एग्जॉस्ट में और इनलेट वाले को इनलेट में फिट कर लेना है। तो चलिए पहले हम इसको फिट कर लेते हैं। इतना करने के बाद अब आपके पास एक फिलर गेज होनी चाहिए। तो यहाँ पर जो मेरे पास फिलर गेज है, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं इसके ऊपर जो नंबर लगे होते हैं यहाँ पर लिखा है 0.010 mm। तो यहाँ पर जो है आपने इन दोनों को ना इनलेट और एग्जॉस्ट को दोनों यहाँ पर देखिए जैसे मैं आपको दिखा रहा हूँ इसके नीचे रख देना है और आपने इसको ना अपने अंगूठे और फिंगर से इसको थोड़ा टाइट कर देना है और यहीं पर जो है इसके नट को टाइट कर देना है। तो यहाँ पर जो है इसके अंदर जो प्ले होगी वो 0.10 mm होगी, इनलेट में भी और एग्जॉस्ट में भी। याद रखिए जो बजाज की बाइक्स होती हैं तकरीबन उनमें जो है हम ये 0.10 mm की ये प्ले रखते हैं। याद रखिए अगर आपको ये लगे कि कुछ बाइक्स में अगर ये साउंड आती है इसके चलते, तो आप यहाँ पर 0.7, 0.8, 0.9 mm गैप रख सकते हैं, यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं होगी। और जिन भाइयों के पास जो है ये मतलब कि फिलर गेज नहीं भी है तो यहाँ पर आप जो है एक सेविंग ब्लेड का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो ये आपने याद रखना है। अब इतना काम करने के बाद दोस्तों ये हमारा पिस्टन है, यहाँ पर ये देखिए एग्जॉस्ट लिखा होता है, यहाँ पर एरो का निशान आपको देखने को मिलता है, या फिर यहाँ पर जो है EX का साइन मार्क होता है। तो अब हम आपको दिखाते हैं पिस्टन के अंदर किस तरीके से लॉक डालते हैं और किस तरीके से हम इनके अंदर जो है रिंग को इंस्टॉल करते हैं। दोस्तों मैं जो हूँ आपको इस वीडियो में टोटल सारा कुछ प्रोसेस बताऊंगा जिस तरीके से हम काम करते हैं, और उस तरीके से दोस्तों आप भी काम करके देखिए। जैसा रिजल्ट दोस्तों बेस्ट हमें मिलता है तो आपको भी दोस्तों वैसा ही रिजल्ट जरूर मिलेगा। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को जो है यहाँ पर दिखाने के लिए आपका काम आसान कर देता हूँ। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों जो इसका ये सेंटर वाला हिस्सा होता है, ये ऊपरले वाले भाग का जहाँ पर ये इनलेट इसकी साइड होती है, तो यहाँ पर सेंटर में हमने एक पॉइंट लगा दिया और दो साइडों में लगा दिए, जहाँ पर दोस्तों इसके ये ऑयल के ना अंदर होल होते हैं वो वाले जहाँ से ऑयल बाहर निकलता है। तो हमने वहाँ पर क्या करना है, देखिए सबसे पहले हम जो है यहाँ पर ये M शेप बना देते हैं। इसके बाद जो हमारी ये एक्सपेंडर रिंग होती है इसको हमें डालना है। याद रखिए हम जो है दोस्तों सबसे पहले इसके अंदर ये एक्सपेंडर रिंग डालते हैं और उसको M शेप में ही डालते हैं, तो ये आपने याद रखना है। तो चलिए पहले मैं आपको दिखाता हूँ किस प्रकार से हम इसको डालते हैं। देखिए हमने जो है इसके अंदर ये M शेप में एक्सपेंडर रिंग को डाल दिया है, तो ये हमारा एक्सपेंडर रिंग हो गया। और दूसरे जो दोस्तों ऑयल रिंग होते हैं हमने इनको किस प्रकार से डालना है, देखिए सबसे पहले आपने इनको चेक कर लेना है। जो ये इसका भाग होता है ये एक साइड में मूव करता है, तो जो इसका एक साइड में मूव करता है तो पहले को हमने नीचे वाली साइड में लगा देना है क्योंकि ये ऊपर की तरफ मूव कर रहा है। और इसका जो हमने सिरा रखना है वो वहाँ पर रखना है जहाँ पर मैंने आपको ये निशान लगा हुआ दिखाया। अब जो दूसरा इसका ऑयल रिंग होता है, अब देखिए इसको भी हम चेक कर रहे हैं, तो इसको भी आपने जो है ऐसे अब थोड़ा डाउन की तरफ कर देना है। तो ये इसका दूसरा भाग है, तो इसको हमने इस वाले पॉइंट के ऊपर बिल्कुल कर देना है जहाँ पर ये पिस्टन के अंदर होल दिए हुए होते हैं, जहाँ पर ये पिस्टन के अंदर होल दिए होते हैं। तो यहाँ पर अब हमारे जो है ऑयल रिंग डल चुके हैं। देखिए हमने जो है एक्सपेंडर रिंग को M शेप दी है और जो दो रिंग है दोस्तों ये हमने इन कटों के ऊपर बिल्कुल लगा दिया है जहाँ पर मैंने आपको ये दिखाया है। इसके बाद हम करते हैं एग्जॉस्ट वाली साइड की बात, तो हम यहाँ पर ये X लिख देते हैं और साथ ही यहाँ पर मैं आपको दिखा दूँ, यहाँ पर मैं दो ये निशान भी लगा देता हूँ ताकि हम जो है आसानी से इनके अंदर आपको दिखा सके कि इस तरीके से हम जो है इनके अंदर ये रिंग डालते हैं। अब इसके बाद जो हमारे दो रिंग होते हैं ये कंप्रेशन रिंग, एक ब्लैक और एक ये स्टील का, तो ये आपने याद रखना है। और जो पतले वाले रिंग होते हैं उनको ऑयल रिंग बोला जाता है और जाली को एक्सपेंडर। तो जो हमारा ये
ब्लैक वाला रिंग होता है टॉप 2, तो इसको आपने जो है उसी सिरे पर कर देना है एग्जॉस्ट वाली साइड में, जहाँ पर मैंने आपको ये निशान दिखाए हैं, और दूसरे को इस साइड में। तो याद रखिए जो टॉप 1 और टॉप 2 लिखा होता है उनका जो है आपने मुंह ऊपर कर देना है, ना कि नीचे करना है। तो ये हमारे इस तरीके से इसके अंदर रिंग डल गए, और इसके बाद आपने जो है ब्लॉक किट के अंदर थोड़ा सा ऑयल लगा लेना है, और पिस्टन के ऊपर भी आपने जो है ऑयल डाल देना है ताकि ये जो है लुब्रिकेट कर सके। ये हम इसलिए लगाते हैं, कई बार जो है आपने देखा होगा पंप जो है अक्सर ऑयल जो है लेट उठाता है, वो हवा लेने लगता है, या फिर थोड़ा दोस्तों कुछ कचरा भी आ सकता है वहाँ पर अगर हम जाली नहीं साफ़ करते हैं, मतलब कि कुछ ऐसी प्रॉब्लम आ जाती है। तो याद रखिए आपने जो है पहले ही यहाँ पर थोड़ा लुब्रिकेट कर लेना चाहिए, जिससे पिस्टन को यहाँ सीज होने वाली नौबत न हो। तो ये आप याद रख लें। तो इसके बाद हम इसके अंदर ये पिस्टन डाल देते हैं, और इसके बाद आप जो है इस पिस्टन को ना इस तरीके से अंदर थोड़ा रिंग को दबाएं, और जिससे ये ठीक से अंदर चला जाए। तो याद रखिए इनलेट वाला भाग इनलेट में और एग्जॉस्ट वाला एग्जॉस्ट में, ठीक है। आपने जो है इसको थोड़ा नुकीली चीज़ से अंदर रिंग को प्रेस कर दें, जिससे ये एकदम से अंदर चला जाए और पिस्टन नीचे चला जाए। इसके बाद हम जो है इसको फिट करने के लिए क्या करते हैं, आपको आसान तरीका दिखाते हैं। तो देखिए मैं इसके ऊपर ये इन और एक्स लिख देता हूँ, जिससे हमें ये पता रहे कि ये इसका इनलेट भाग है और ये इसका एग्जॉस्ट भाग है। इसके बाद आपने क्या करना है, 2 डबल पिन को लेना है और यहाँ पर लगा देना है, और उसके बाद आपने इस पैकिंग को अच्छे से बिठा देना है। अब मैं आपको दिखाता हूँ किस तरीके से जो है हम इसके अंदर ये पिन को डालते हैं और लॉक को लगाते हैं। आपने जो है इसको बिल्कुल सीधा रखना है, और देखिए जैसे मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर हमने जो है रिंग डाले थे इसमें, और ये इसका इनलेट भाग है और ये नीचे इसका एग्जॉस्ट भाग है। आपने थोड़ा पिस्टन को बाहर निकाल लेना है और पिन को जो है बाहर पहले ही निकाल लें। इसके बाद आपने क्या करना है, ऊपर से इसको ऐसे डाल देना है। यहाँ पर देखिए दोस्तों, आपने कोई जल्दबाजी नहीं करनी जब भी आप किसी बाइक के अंदर रिंग पिस्टन डालते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको बिल्कुल सही तरीके से स्टेप बाय स्टेप दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पर आपने क्या करना है, इसको ना बिल्कुल इसके सीध में करके, लाइन में करके, तो आपने जो है अपने अंगूठे से जो है इस पिन को ना, जो हमारी ये गजन पिन होती है, इसको अंदर ऐसे प्रेस कर देना है। जैसे ही जो क्रैंक का जो ऊपर वाला सिरा होता है, जहाँ पर ये सुराख होता है, इसको बिल्कुल सामने किया और इसको आगे प्रेस कर दिया, तो ये एकदम से दोस्तों अंदर चली जाएगी किसी भी पिस्टन की, और इसको बिल्कुल अंदर कर दें। और देखिए यहाँ पर आप किसी तरह का हीट न करें, जैसे कि आप पेंचकस की पीछे से ठोकर मारते हैं, वो यहाँ पर बिल्कुल न करें। ऐसे में जब तक आपका जो होल होगा, क्रैंक की जो कनेक्टिंग रॉड का होल होता है, तो वहाँ पर तब तक दोस्तों ये जो है इसके सामने नहीं आएगा और ये अंदर नहीं जाएगा। ज़्यादातर बंदे क्या करते हैं, यहाँ पर बार बार जो है चोट मारते रहते हैं। अब इसके बाद हम डालते हैं इसमें लॉक। आपने लॉक किस तरीके से डालना है, आप तो हम जो है तो दोस्तों इसमें 3 तरीके से लॉक डालते हैं। एक तो पिन पेचकस के द्वारा, एक नोज प्लास के द्वारा, और दूसरा जो हमारे पास ये लॉक प्लास होता है, इसका भी हम इस्तेमाल करते हैं। तो यहाँ पर देखिए, चलो हम आपको थोड़ा आसान दिखा देते हैं किस प्रकार से हम इसके अंदर ये लॉक डालते हैं। तो हमें तो दोस्तों अपने काम का एक्सपीरियंस है, तो मैं आपके लिए दिखा रहा हूँ। तो आपके पास जो ये लॉक प्लास होता है, जिसे हम बाहर लॉक निकालते हैं, तो आपने क्या करना है, देखिए ये जो इसमें इस टाइप का लॉक होता है ना, तो आपने जो है इसको इस तरीके से दबा देना है, और जैसे ही आपने दबाया और इसको अंदर ले गए और ये अंदर इसको आपने छोड़ दिया। याद रखिए जब भी दोस्तों किसी भी बाइक के पिस्टन को फिट करते समय लॉक लगाते हो, तो आपने जो है यहाँ पर नीचे कपड़ा जरूर रख लेना चाहिए। कई बार अगर गलती से आपसे लॉक छूट जाता है, तो वो सीधा क्रैंक के केस में चला जाएगा, ठीक है, वो कहीं पर फंस जाएगा, तो आपको दोबारा ही इसको थोड़ा ओपन करना पड़ता है, तो यहाँ पर थोड़ा टाइम भी वेस्ट होता है। तो यहाँ पर पहले ही आप कपड़े का इस्तेमाल कर लें। तो अब देखिए हमने जो है इसको इस प्रकार से जो है इसके अंदर ये लॉक डाल दिया। तो ये कितनी आसान तरीके से दोस्तों इसके अंदर हम लॉक डाल देते हैं। तो हम दोस्तों यहाँ पर जो है पिन पेचकस का भी इस्तेमाल करते हैं और दूसरे वाले पेचकस का भी इस्तेमाल करते हैं। तो अब आपने क्या करना है, इसको जो है थोड़ा ऊपर से नीचे प्रेस कर देना है ब्लॉक किट को, और टाइमिंग चैन को ऊपर उठा लेना है, और इसको अच्छे से यहाँ पर ब्लॉक किट को बिठा लेना है। इसके बाद आपने क्या करना है, आपने जो है 4-5 बार इसके अंदर जो किक लगा देनी है ऊपर टाइमिंग चैन को पकड़ के एक पेचकस के द्वारा, जिससे जो है पिस्टन बिल्कुल एक बार जो है अप डाउन हो जाएगा 5-6 बार करने के बाद। और जब ये टॉप पे हो जाएगा, तो यही दोस्तों इसका टाइमिंग होता है। अब मैं आपको टाइमिंग करके भी दिखाऊंगा। इसके बाद देखिए आपने सबसे पहले क्या करना है, जो ये पिस्टन होता है इसको बिल्कुल टॉप पर कर देना है। आपने जो है दोबारा इसमें किक नहीं लगानी, और आपको जो है इधर जो मैग्नेट वाला चैम्बर होता है इसको भी ओपन करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। हम जो है दोस्तों इस तरीके से ही इसका टाइमिंग कर देते हैं बिना इसके मैग्नेट कवर को ओपन किए, ठीक है। तो अब मैं आपको दिखाता हूँ, चलिए पहले मैं इसकी फिटिंग कर लेता हूँ, उसके बाद आपको दिखाता हूँ किस प्रकार से हम बिना मैग्नेट कवर को ओपन किए इसकी टाइमिंग को करते हैं। तो चलिए पहले हम इसकी वाकई फिटिंग कर लेते हैं। तो पहले दोस्तों देखिए मैं आप लोगों के लिए कितनी ज़्यादा मेहनत करता हूँ, आपको जो है अच्छी तरीके से प्रैक्टिकल करके दिखाता हूँ। तो आपका फ़र्ज बनता है भाई हमारे इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, और चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लेना।
तो देखिए दोस्तों, अब करते हैं हम इसका अब टाइमिंग बिना इसके मैग्नेट कवर को ओपन किए। तो जैसे मैंने आपको दिखा दी कि ये हमारे पास जो इसकी टाइमिंग गरारी होती है, तो यहाँ पर दो आमने सामने आप जो है ये मार्क देख सकते हैं, और ऊपर जो होता है एक टी का मार्क होता है। तो हमने क्या करना होता है, इसको इसमें डाल देना है। और जैसे मैंने आपको दिखाया, जो हमारा पिस्टन होता है वो बिल्कुल टॉप पर होना चाहिए। याद रखिए, जब हमारा पिस्टन टॉप पर होगा तो वही हमारा टाइमिंग होगा। उसके बाद जो हमारी कैम शाफ्ट होगी वो भी हमें जो है न्यूट्रल करनी चाहिए। और जो हमारी ये गरारी होती है, जो टाइमिंग गरारी है, ये हमने बिल्कुल सीधी इसमें डाल देनी है। याद रखिए, यहाँ जो है हमने थोड़ा बहुत भी चैन को ना बिल्कुल भी नहीं घुमाना, जिससे हमारा पिस्टन थोड़ा बहुत अप डाउन हो। तो हमने देखिए ये जो है इसके टाइमिंग को बिल्कुल परफेक्ट कर दिया है। तो मैं आपको यहाँ पर देखिए इसके ये दोनों निशान दिखा देता हूँ। तो ये जो दोनों निशान होते हैं ये बिल्कुल आमने सामने होते हैं। कहने का मतलब, जो यहाँ पर ये हेड का फेस दिया गया है, तो यहाँ पर ये इसकी बिल्कुल एक्यूरेट लाइन में आने चाहिए। तो ये हमारा जो है बिल्कुल यहाँ पर टाइमिंग हो चुका है। इसके बाद हम जो है इसके टेंशनर को छोड़ देते हैं, और अब मैं आपको चेक कराता हूँ। देखिए यहाँ पर हमारी टाइमिंग चेन जो है टाइट हो चुकी है, और टाइमिंग अपनी परफेक्ट जगह पर बिल्कुल सेट हो चुका है, और टाइमिंग चेन भी बिल्कुल सही तरीके से सेट हो चुकी है। अब मैं देखिए आपको दूसरी साइड दिखाता हूँ। जो हमारा मैग्नेट कवर है, ये इसको हमने बिना ओपन किए ही इसके टाइमिंग को कर दिया। तो दोस्तों, हम जो है किसी भी बाइक के टाइमिंग को इस प्रकार से करते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों मैं आपको एक बात और बता दूँ, हमारा काम करने का तरीका कुछ और होता है और दूसरे मैकेनिक भाइयों का कुछ और होता है। तो यहाँ पर मैं आपको यही रिक्वेस्ट करूँगा कि आप जो है दोस्तों अपने तरीके से ही टाइमिंग को करें। आप जो है मैग्नेट को जो कवर होता है उसके ऊपर जो मार्क होता है टी का, वहाँ पर जो एक लाइन होती है उसको देखकर ही टाइमिंग करें। मैं नहीं चाहता दोस्तों आप जो है जल्दबाजी में कोई गड़बड़ कर दें और इसके वाल वूल वगैरह आप जो है तोड़फोड़ इसमें कुछ हो जाए, मैं नहीं चाहता। तो आप ये गलती मत करना। तो हमें तो एक्सपीरियंस है दोस्तों अपने काम का, तो आप ये गलती मत करना। तो आप प्लीज़ इसके मैग्नेट कवर को ओपन करके ही इसके टाइमिंग को कर लेना। इसके बाद जो हमारे पास ये इसका बोल्ट होता है, वार्सल होती है, इसको हमने इस तरीके से लगाना है, ना कि देखिए दोस्तों इसको पलट के लगाना है। तो यहाँ पर हमने जो है इसको बिल्कुल ऐसे लगा देना है। अगर आप इसको ना गलत तरीके से लगाओगे तो दोस्तों इसकी अजीब सी साउंड निकलेगी, आप सोच में पड़ जाओगे कि ये जो है साउंड किस चीज़ की है। तो चलिए, अब हमने इसकी इतनी फिटिंग कर ली है, अब इसको जो है हमने टाइट कर लेना है। आपने क्या करना है, जो आपके पास पुलर होता है मैग्नेट रोकने के लिए, आपने जो है इस टाइमिंग गाड़ी को इससे रोक देना है, और इस एनएल की से आपने जो है इसके बोल्ट को टाइट कर देना है, जैसे मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो इस प्रकार से हमने इसके टाइमिंग को भी कर दिया, और इसकी टाइमिंग की गाड़ी में जो बोल्ट लगा है इसको भी हमने टाइट कर दिया। आपने इसको अच्छे से टाइट कर देना है। तो यहाँ तक जो है दोस्तों अब हमारा कंप्लीट काम हो चुका है। तो मेरे प्यारे दोस्तों देखिए, मैंने जो है इसके टाइमिंग को ना बिना इसके मैग्नेट कवर को ओपन किए ही इसके टाइमिंग को बिल्कुल ठीक कर दिया। तो दोस्तों हमें ये नहीं है कि टाइमिंग को देख के ही हमें जो है वहाँ पर जो पॉइंट लगा होता है उसके हिसाब से टाइमिंग करना होता है। दोस्तों सारा जो सिस्टम होता है, मान लो एक बाइक की वायरिंग को लेकर, इंजन को लेकर, या कोई भी ऐसा फॉल्ट, तो दोस्तों वो हमारे दिमाग में एक मैप बना हुआ होता है। तभी दोस्तों हम जो है किसी भी काम को बहुत ही आसानी से कर देते हैं। तो दोस्तों आप ना इसी तरह से कुछ भी काम करते हो तो उसका जो मैप होता है ना हमारे माइंड में बैठ जाता है। तो हमें क्या करना होता है, तो हमें जो है दोस्तों ज़्यादा कुछ लंबा चौड़ा काम जो है ओपन करने की जरूरत नहीं पड़ती। तो हम जो है किसी भी काम को दोस्तों शॉर्टकट तरीके से कर सकते हैं। तो अब देखिए मैं जो हूँ इसके अंदर ही किक आपको लगा के दिखाता हूँ। देखिए, तो यहाँ पर जो है हमारा बिल्कुल टाइमिंग परफेक्ट हो चुका है। और मैं आपको एक बार और दिखा दूँ, तो यहाँ पर देख सकते हैं मैंने इसके कवर को ओपन भी नहीं किया। तो इस प्रकार से हम दोस्तों बिना मैग्नेट के कवर को ओपन किए ही इसके टाइमिंग को कर सकते हैं। तो दोस्तों हमने इतनी फिटिंग कर ली है। अब हम इसके बाद इसके फिल्टर को चेंज करेंगे और इसके अंदर सर्वो का ऑयल डालेंगे। तो गाइस हमने जो है इसके अंदर सर्वो का ऑयल डालना है, क्योंकि मैंने जो है अभी इसके अंदर रिंग पिस्टन ही किए हैं, और हमने इसके अंदर 500 या 700 किलोमीटर पे जो है पहली सर्विस करनी है, और इसके अंदर हमने ये ऑयल फिल्टर भी चेंज करना है। याद रखिए दोस्तों, इसके अंदर आपने या तो लूमेक्स कंपनी का डालना है या फिर मिंडा कंपनी का। तो हो सके तो इसके अंदर जेन्युइन ही फिल्टर डालें। तो दोस्तों ये जो है ऑयल को जो आगे पास करता है, ताकि ये जो है जाम ना हो, इसमें कुछ जो कचरे कण होते हैं वो इससे आगे पास ना हो, तो जिससे आगे बाइक जो है ओवरहीट ना करे, जो इसका इंजन होता है और जो इसके रिंग पिस्टन होते हैं, हेड होता है, उसके ऊपर कोई ज़्यादा इफेक्ट ना पड़े। तो हम इसके अंदर ये पहले सर्वो का ऑयल डाल लेते हैं, और इसके बाद आपको जो है इसको स्टार्ट करके दिखाते हैं कैसे इसकी साउंड बनेगी। तो चलिए दोस्तों पहले हम इसकी बाकी फिटिंग कर लेते हैं, इसके बाद आपको आगे का प्रोसेस दिखाते हैं।
प्यारे दोस्तों, जब भी आप इसके अंदर ये ऑयल फिल्टर डालते हैं, मतलब कि रिंग पिस्टन करते हो या फुल इंजन को ओपन करते हो, तो आपने जो है इसके अंदर जब ये ऑयल फिल्टर डालते हैं तो इसको ना ऐसे ही आपने नहीं लगाना। तो आपने क्या करना है, ये उस वक्त ही मैं आपको दिखा रहा हूँ, उठा, जब आप इसके अंदर रिंग पिस्टन डालेंगे या इसके फुल इंजन को रिपेयर करेंगे तो सर्विस में कोई दिक्कत नहीं है। तो हालांकि आप कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो आपने जो क्या करना है, इसके अंदर पहले ऑयल डाल लेना है। ये हमने इसके अंदर देखिए कुछ ऑयल डाल दिया है और अब हम इसको बाइक को ना थोड़ा टेढ़ी करके इसके अंदर इसमें डाल देते हैं। तो यहाँ पर देखिए हमने जो है इसके अंदर ये डाल दिया है। तो इससे होता क्या है, मान लो कई बार जो पंप होता है वो जो है ऑयल को लेट उठाता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है जो पिस्टन अभी हमने नया डाला है तो वो सूखा न चले, हालांकि वहाँ पर थोड़ा लुब्रिकेट किया जाता है। तो फिर भी हम दोस्तों रिस्क नहीं लेना चाहते, क्योंकि पंप का कुछ पता नहीं है कि वो ऑयल उठाए या ना उठाए। वैसे तकरीबन 99.99% ऐसा होता है कि पंप अपना काम करता है। 0.01% ऐसा होता है कि पंप कभी ना चले। वैसे कभी मेरे साथ ऐसा हुआ तो नहीं है, लेकिन मैं तो आपको इसमें यही गाइड करूँगा कि अगर जब आप इसके अंदर रिंग पिस्टन डालते हैं, इंजन को रिपेयर करते हैं टोटल को, तो यहाँ पर ऑयल डाल के ना इसको तब फिट करें। आप सर्विस में कोई दिक्कत नहीं है, डाल भी सकते हैं या नहीं भी, क्योंकि सर्विस के दौरान तो सभी इंजन में सभी पार्ट में ना लुब्रिकेट ही हुआ होता है, वहाँ पर कोई दिक्कत नहीं है। उठाइए थोड़ा। तो अब हमने जो है इसके अंदर देखिए ये फिल्टर डाल लिया। अब इसके अंदर मैं ऑयल डालता हूँ, ये सर्वो का कर देता हूँ। तो गाइस हम इसके अंदर सर्वो ऑयल डाल रहे हैं। और भाई देखिए मैं कितनी मेहनत से साफ सफाई से आपके लिए ये वीडियो बना रहा हूँ और इस बाइक का काम भी कर रहा हूँ, ताकि आप जो है इस तरीके से अपने काम को अंजाम दे सकें जब भी कोई आपके पास नेक्स्ट टाइम कोई बाइक आएगी। तो आप इस तरीके से दोस्तों उसमें जो साफ सफाई से काम कर सकते हैं। तो चलिए पहले मैं इसके अंदर ये इंजन ऑयल डाल लेता हूँ। भाई अगर वीडियो में थोड़ा सा भी देखने का मज़ा आ रहा है ना, और मेरे काम करने के तरीके में मज़ा आ रहा है, तो प्लीज़ इस वीडियो को ना अभी से अपने दिल से इस वीडियो को लाइक देना। और चैनल पर पहली बार हो तो भाई चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। आने वाली सभी वीडियोस की जानकारी आपको इसी तरह से दोस्तों मिलती रहेगी। हम आपके लिए इसी तरह से प्रैक्टिकल वीडियो लेकर आते रहेंगे, क्योंकि दोस्तों मैं प्रैक्टिकल में ज़्यादा विश्वास करता हूँ, थ्योरी में बहुत कम। प्रैक्टिकल में आपको बहुत कुछ सीखने को मिलता है, ना कि थ्योरी में। थ्योरी सिर्फ पढ़ी जाती है जो हमारे दिमाग में रहती है, लेकिन प्रैक्टिकल जो होता है हमने अपने हाथों से करना होता है। और जो कस्टमर भी होता है देखिए उसको भी हमें दिखाना होता है कि जो काम है वो साफ सफाई से हो रहा है। तो इसको दोस्तों प्रैक्टिकल कहते हैं। तो लाइक कर देना भाई, मैं आपका छोटा भाई हूँ, आपके लिए बहुत मेहनत से वीडियो बना रहा हूँ। तो चलिए बाकी हम फिटिंग कर लेते हैं, इसके बाद आपको इसको स्टार्ट करके दिखाते हैं। तो गाइस हमने जो है इसकी फिटिंग कर दी है। तो अभी हमारा जो सामान है यहीं पर पड़ा है, आप देख सकते हैं। तो हमने अभी सामान को भी नहीं उठाया है। तो अब हम जो है हम इसको स्टार्ट करके देखते हैं भाई कैसी इसकी साउंड बनी है। तो चलिए पहले हम इसको स्टार्ट ही कर लेते हैं। बाइक जो है वो 28,847.4 किलोमीटर ही चली है। ट्राई तो हम इसकी बाद में ही ले लेंगे, पहले हम इसको स्टार्ट करके देखते हैं। अरे वाह, ये तो पहले ही सेलेक्ट से स्टार्ट हो गई। अरे वाह भाई, आवाज़ तो बड़ी अच्छी बनी है बाइक की। तो आप इसकी साउंड सुन सकते हैं, इंजन के अंदर से हल्की भी कोई किसी तरह की नॉइज़ नहीं है। देखिए मैं आपको माइक इसके पास ले जाकर दिखाता हूँ। देखा आपने, इसका स्टार्ट होने का भी हमें पता नहीं लग रहा। अब मैं इसके अंदर थोड़ी एक्सीलेटर देता हूँ। देखा आप लोग जो है इसकी साउंड सुन सकते हैं। तो इसका जो है स्टार्ट होने का भी नहीं पता लग रहा। और दोस्तों मेरे को जब बहुत ज़्यादा कमेंट आए थे तकरीबन प्लेटिना जो ये 100 कम्फर्टेक है इसको लेकर, तो उनका कहना है कि जब भी हम कभी प्लेटिना 100 के अंदर या डिस्कवर 100 के अंदर रिंग पिस्टन डालते हैं तो वो कुछ दिन बाद जो है वाइट स्मोक देने लगती है। तो ऐसा क्यों? ऐसा रीज़न तब होता है दोस्तों जब आप बाइक के अंदर बोर नया कराते हैं, तो वो डिपेंड करता है कि आपके खराद वाले ने किस टाइप का उसके अंदर बोर किया है। तो मैं आपको ये रिकमेंड करूँगा कि अपने खराद वाले से आप जो इसके अंदर क्रॉस बोर होता है उसको ही कराएं। क्रॉस बोर जैसे कि मैंने आपको इसमें पहले दिखा दिया है, और इससे पहले दोस्तों मैंने वीडियो भी बनाए हैं कि क्या क्रॉस बोर होता है। तो आप उन वीडियो को देख लेना, वो आपको मेरी प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। तो दोस्तों जो एक पिस्टन की लाइफ होती है ना,
वो उसके बोर के ऊपर भी डिपेंड करती है और उसके अंदर कौन सा बोर हुआ है, क्रॉस बोर हुआ है या दूसरे वाला। तो दोस्तों ये इस सब जो फिटिंग होती है ना, एक मैकेनिक के ऊपर भी डिपेंड करती है। मान लो जैसे कि इसके अंदर हमने बिल्कुल जेन्युइन नया सामान डाल दिया और अगर एक अनजान मैकेनिक होगा तो दोस्तों वो भी जो है उसको फिट करने के बाद ना उसके अंदर कुछ ना कुछ कमी छोड़ देगा। और एक जो मान लो परफेक्ट मैकेनिक होता है और अगर उसको हम लोकल सामान भी देंगे ना तो वो भी दोस्तों उसकी अच्छी खासी फिटिंग कर देगा और उसका भी हमें बेस्ट रिजल्ट मिलता है। तो ये फिटिंग तो दोस्तों एक मैकेनिक के ऊपर डिपेंड करती है कि उसने किस टाइप से इसके अंदर ये फिटिंग की है। तो दोस्तों मैं तो इस प्रकार से इनकी फिटिंग करता हूँ जैसे मैंने आपको दिखाया। तो भाई मुझे तो पता है कि जब भी मैं किसी बाइक का काम करता हूँ, इंजन हो या रिंग पिस्टन हो, सर्विस, क्रश प्लेट, टाइमिंग चैन, तो सभी में दोस्तों मुझे बहुत अच्छा बेस्ट रिजल्ट मिलता है। तो मैं तो इस टाइप से ही करता हूँ। तो दोस्तों आप इसकी साउंड सुन सकते हैं, बाइक जो है अभी स्टार्ट है देखिए। और मैं जो हूँ आपको लाइव ही ये दिखा रहा हूँ। भैया ज़रा इधर आना, ये मोबाइल पकड़ना। तो देखिए बाइक जो है अभी स्टार्ट है, इसके अंदर कोई किसी तरह की नॉइस नहीं है। और मैं आपको इसको एक्सीलेटर देके दिखाता हूँ। तो देखिए जैसे इसकी बिल्कुल जेन्युइन साउंड आती है ना नए इंजन से, जब आप नई बाइक परचेज करते हैं तो उसके अंदर दोस्तों वैसी ही साउंड बनी है। फ़र्क क्या है भाई? फ़र्क ये है जब हम कोई भी इंजन करते हैं ना तो उसके अंदर हमें बिल्कुल जेन्युइन सामान डालने चाहिए। जैसे मैंने आपको दिखाया, हम इसके अंदर जो है GTP कंपनी का पिस्टन का इस्तेमाल करते हैं। तकरीबन मैं कोई भी बाइक होती है उसके अंदर GTP के जो रिंग पिस्टन होते हैं उनको इस्तेमाल करता हूँ। तो GTP का रिजल्ट मुझे पता है कि कितना बेस्ट है और अगर आपको जेन्युइन मिल जाए तो वो भी अच्छा है। और जो इसके अंदर हमने वाल डाले हैं वो भी हमने बजाज जेन्युइन डाले हैं जिनकी लिस्ट है 315 रुपये। तो दोस्तों आप उनके अंदर जेन्युइन सामान डालें तो जेन्युइन जो सामान होता है, पार्ट होता है, उनका ही हमें बेस्ट रिजल्ट मिलता है। तो दोस्तों आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर इस वीडियो से आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिला है, नॉलेज मिली है, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल पर पहली बार हो तो भाई चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लेना। हम इसी तरह से आपके लिए प्रैक्टिकल नॉलेजफुल वाले वीडियो लेकर आते रहेंगे। तो दोस्तों मिलते हैं किसी नए इंटरेस्टिंग वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आज्ञा दीजिए। आप सबका दिन शुभ रहे। जय हिंद, वंदे मातरम।